हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज हम बात करेंगे ग्रिलिंटस बीएम सिरप के बारे में। ये सिरप बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। इसमें कंपोजिशन की बात करें तो टर्बुटालिन सल्फेट होता है और ब्रोमेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड पाया जाता है। टर्बुटालिन एक ब्रोंकोडायलेटर होता है जो सांस की नली को फैलाने का काम करता है। ब्रोमेक्सिन एक म्यूकोलाइटिक होता है जो कि कफ को पतला करने का काम करता है। इस प्रकार यह बलगम वाली खांसी को ठीक करने में उपयोग में लाया जाता है। डोज की अगर बात करें तो यह एडल्ट में 5 ml दिन में 2 से 3 बार दिया जाता है। थैंक यू।